बच्चों के खांसी जुकाम के लिए एक ऐसा मैजिक ड्रिंक जो कि इंस्टेंटली काम करेगा। सबसे पहले एक भगोनी में हम 1 ग्लास पानी ले लेंगे और अपने मसाले इकट्ठे कर लेंगे। यहाँ पे यूज़ करा है जिंजर, जीरा, 2 लौंग, थोड़ी-सी काली मिर्च और सिनेमन। पत्तों की डंठल हटा देंगे एंड अब पानी में थोड़ा-सा जिंजर जो हमने रखा था और बाकी सारे मसाले डाल देंगे एंड फाइनली पत्ते तोड़ के उसमें वो भी डाल। इस पानी को उबलने दें, 2 उबाल आने पे अब हम इसको 5 से 7 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। जब ये हो जाएगा, अगर आपका बेबी 12 मंथ से बड़ा है तो आप थोड़ा गुड़ भी डाल सकते हैं। फाइनली इसको छानें और अपने बेबी को पूरे दिन सिप-सिप में पिलाते रहें। आई होप योर बेबी गेट्स बेटर।